के भीतर से दे। दोस्तों आपके लिए लेकर के आए एमकेट का ब्रांड है और ये जो देख रहे हैं आप पोर्टेबल स्पीकर है। इसकी आवाज़ काफ़ी शानदार है, पूरे रूम के लिए अच्छा साउंड। टाइप सी पोर्ट है जो कि आसानी से सभी घरों में होता है। यूएसबी का मतलब है घर में अगर आपके पास पेन ड्राइव वगैरह है तो इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर फ़ोन कनेक्ट है और हाथ में ये है तो आप किसी को फ़ोन लगा सकते हैं। और बाकी जो फंक्शन दे रहे हैं आपको यहाँ पे पॉज करने के लिए भी है और कॉलिंग करने के लिए भी है, और दूसरा आवाज़ कम बेसी करने के लिए प्लस माइनस भी है। रिकॉर्डिंग कर सकते हैं अपनी वॉइस को, दूसरा डिलीट कर सकते हैं, तीसरा मोड दिया हुआ है। पास आया काफ़ी नायाब प्रोडक्ट है, इसे आप पर्सनली भी ऑर्डर कर सकते हैं। जो भी हमारे मेंबर्स हैं उसे वो लोग इसे 50% पे ख़रीद सकते हैं। धन्यवाद।